In oxidation and reduction reaction, we had seen the example of copper oxide. We have seen the example of copper oxide reducing to copper and zinc oxide reducing to zinc. Okay. So here we also see that hydrogen is becoming water. H2 में O add हो जा रहा है तो उस oxidation कह रहे हैं और Cu से O हट जा रहा है तो उस reduction कह रहे हैं. तो oxidation and reduction reaction goes on simultaneously. एक question पूछा जाता है इस प्रकार से. इसी fact पे एक question पूछा जाता है. Statement देते हैं इस प्रकार से कि oxidation and reduction oxidation and reduction takes place simultaneously oxidation and reduction goes hand in hand oxidation and reduction goes hand in hand. Justify the statement with suitable example. Justify the statement with suitable example. So its answer will be like this. Let us take an example. Let us take a few examples. Like CuO, when treated with hydrogen gas, becomes Cu plus H2O. So copper is losing oxygen, so it is reduction. Parallelly or simultaneously, the oxygen is gained by water or hydrogen, so it is oxidation. Saath hi saath hydrogen mein oxygen add ho raha hai, to yani ki ye oxidation ho gaya aur yahan pe reduction ho gaya. Aise hum bahut sare aur bhi example le sakte hain, jaise zinc oxide plus carbon is forming zinc plus carbon dioxide or carbon monoxide. Depends upon how much of carbon and how much of oxygen is there. So here what is happening? Zinc oxide is reducing. Zinc oxide is reducing. Here loss of oxygen is taking place. Loss of oxygen is taking place. And so it is reduction.
whereas in case of carbon is forming carbon monoxide, so it is gaining oxygen. Since it is gaining oxygen, so it is oxidation. So hence we can write Meena Didi, ये चिल्लाने का आवाज कहां से आ रहा है? चिल्लाने का आवाज कहां से आ रहा है? जोर जोर से कौन बोल रहा है? मैं पढ़ा रहा हूं यहाँ पे तो, और इसको बंद करिए दरवाजे को, ये वाला। अच्छा, नाउ वी कैन से दैट व्हेनेवर any oxidized molecule loses oxygen, the other molecule gains oxygen. So oxidation and reduction reaction goes simultaneously मतलब साथ साथ, so this is called as justifying statement and this is example. इस प्रकार से हम आंसर को ऑर्गेनाइज करके लिखते हैं, है ना, इससे अच्छे मार्क्स मिलते हैं। यहां पे लिख दिया जस्टिफाइंग स्टेटमेंट, and here we'll write supporting example. तो अगर आप आंसर को इस प्रकार से ऑर्गेनाइज तरीके से लिखेंगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। इस प्रकार के क्वेश्चन को हम कहते हैं रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन।
Let us see next question. MnO2 plus HCl. Dash plus dash plus dash. First question is identify the product formed. Second, identify the type of reaction. And third, balance the chemical equation. This question is taken from which page? It is taken from your NCERT page only, page number 12. From page number 12. In this way, the questions are created. कहते हैं ना NCERT के बाहर से कोई question नहीं आता. इस प्रकार से वो एक एक line का question बना सकते हैं. अब कोई भी metal है और acid रहेगा तो क्या बनाएगा? MnCl2 बनाएगा. है ना? Mn क्या है? Divalent ion है. तो MnCl2. तो Mn और Cl अलग अलग हो गया तो क्या बचा? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बचा. तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या करेगा? वाटर बन जाएगा. अब यहां पे तीन डैश दिया हुआ है. ठीक है, तो आखिर में लिखना क्या है? देखो यहाँ पे अपने आप पता चल जाएगा कि लास्ट मॉलिक्यूल क्या होने वाला है. यहाँ पे दो ऑक्सीजन है, यहाँ पे एक ऑक्सीजन है, तो हमने इसको टू कर दिया. तो जैसे ही हम इसको टू करेंगे तो हाइड्रोजन फोर हो जाएंगे. जैसे ही हाइड्रोजन फोर हो जाएंगे तो हमें इसे फोर HCl करना पड़ेगा. और जैसे ही हम इसको फोर HCl करेंगे तो दो क्लोरीन तो यहाँ पे है, दो क्लोरीन तो यहाँ पे है, तो बाकी दो क्लोरीन क्या करना है? यहां पे निकालना है क्लोरीन गैस. ठीक है, हो गया. तो आइडेंटिफाई द प्रोडक्ट्स. सो प्रोडक्ट्स आर मैंगनीज क्लोराइड वाटर एंड क्लोरीन गैस. अभी कभी कभी लगता है एग्जाम में कि मैंने सब कुछ लिख के आया मैं, फिर भी मार्क्स नहीं आई. क्यों? क्या करते हैं बहुत कोई, यहां पे लिख देते हैं MnCl2 H2O एंड Cl2. ये तो भाई यहां पे लिखा हुआ है ही, तो आप वैल्यू कैसे ऐड कर रहे हैं आंसर में? तो आपको ये प्रूफ करना होगा कि आपको पता है कि MnCl2 इज मैंगनीज क्लोराइड. तो यहां पे तो ये लिख दिया आपने, यहां पे आप केमिकल नेम लिखिए क्योंकि हमें प्रोडक्ट्स को आइडेंटिफाई करना है. तो प्रोडक्ट्स को हम उसके नेम से लिखते हैं. ठीक है, तो अगर आपने MnCl2 H2O या Cl2 लिख दिया तो गलत नहीं होगा. लेकिन कभी कभी कोई एग्जामिनर जो है वो पर्टिकुलर हो सकता है, या फिर जो आंसर की होती है बोर्ड में, उस आंसर की में हो सकता है कि मैंगनीज क्लोराइड ऐसे वर्ड्स में लिखा हुआ रहे, तो जहां पे वन मार्क्स देना रहता है वहां पे वो हाफ मार्क्स दे देगा. है ना, इसलिए यहां पे हमने केमिकल फॉर्मूला लिखा हुआ है और यहाँ पे हम इसका केमिकल नेम लिख सकते हैं इन फुल. तो दोनों काम हो गए अपने. है ना, नाउ व्हाट टाइप ऑफ रिएक्शन इज दिस?
ये ऑक्सीजन छूट रहा है और यहाँ पे ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, ठीक है। तो इट इज ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन, वेरी क्लियरली इट इज ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन। ये क्या हो रहा है इसका, इसका हो रहा है रिडक्शन, और इसका हो रहा है ऑक्सीडेशन। क्या कहीं और ऑक्सीडेशन हो रहा है इसके अलावा, कहीं ऑक्सीडेशन हो रहा है क्या और कहीं? हाँ हो रहा है। कैसे? ये क्लोरीन माइनस वन है यहाँ पे, हाइड्रोजन प्लस वन है, और यहाँ पे क्लोरीन जीरो है। तो क्या हुआ, ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ा ना माइनस वन से, तो ये भी ऑक्सीडेशन है, ये भी ऑक्सीडेशन है। यहां पे इसे हम पूरी तरह से ऑक्सीडेशन नहीं कह सकते हैं, इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि इसमें भी हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस वन था और इसमें भी हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन नंबर इसमें प्लस वन है, तो इसका ऑक्सीडेशन नंबर में कोई चेंज नहीं है। इसलिए हम HCl का H2O बनने को, ऑक्सीजन ऐड हो रहा है लेकिन फिर भी इसे हम मेन ऑक्सीडेशन नहीं कहेंगे। मेन ऑक्सीडेशन हम कहेंगे किसको कहेंगे, Cl- का Cl2 बनना, ये मेन ऑक्सीडेशन है क्योंकि इसके हाइड्रोजन के चार्ज में कोई चेंजेस नहीं आ रहे हैं, है ना। HCl में H+ और Cl होता है, H2O में भी टू माइनस वन प्लस और वन प्लस, तो इसके चार्ज में ऑक्सीडेशन नंबर में कोई चेंज नहीं हो रहा है, है ना। तो इसमें हमने क्या कर दिया, पहला आंसर लिख दिया। दूसरा आंसर क्या होगा इसका, दूसरा आंसर होगा ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शन, ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन, और ये बैलेंस केमिकल इक्वेशन हमने कर दिया, है ना। MnO2 प्लस 4HCl, MnCl2 प्लस 2H2O प्लस Cl2 गैस। अब इसी इक्वेशन से दो क्वेश्चन और पूछे जा सकते हैं, कैसे? इसमें मिलेंगे आपको 1 मार्क्स, इसमें मिलेंगे आपको 1 मार्क और इसमें मिलेंगे आपको 1 मार्क, ये 3 मार्क्स क्वेश्चन हो गया। अभी सेम क्वेश्चन को एक और रूप में पूछा जा सकता है, अब इसमें यह पूछा जा सकता है कि आइडेंटिफाई द स्पेसीज, द केमिकल स्पेसीज विच इज
undergoing a oxidation and B reduction. इसमें ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है? Cl माइनस इज ऑक्सीडाइजिंग टू Cl टू जीरो. कोई भी मॉलिक्यूल होता है तो उसका जो चार्ज होता है जो जीरो होता है ना. Cl टू कर्सिव में नहीं लिखते, Cl टू जीरो, माइनस वन से जीरो हो गया. ठीक है. एंड रिडक्शन किसका हो रहा है? यहां पे MnO2 को अगर देखा जाए तो ये है माइनस टू इंटू टू, कितना हुआ माइनस फोर, तो ये हो गया प्लस फोर. तो यहां पे जो मैंगनीज है, मैंगनीज का चार्ज कितना है? प्लस फोर. मैग्नीज का चार्ज है प्लस फोर, इज रिड्यूसिंग टू Mn प्लस टू. Mn प्लस टू कैसे हुआ? MnCl2 देखेंगे अगर, एक क्लोरीन का माइनस वन चार्ज होता है तो दो क्लोरीन का माइनस टू चार्ज हुआ. ओवरऑल मॉलिक्यूल का चार्ज जीरो होता है तो ये कितना होना चाहिए? प्लस टू होना चाहिए. ये एक बात क्लियर है सभी को? ये समझ में आ रहा है? यस सर. तो ये इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं ना, ये क्वेश्चन डिटरमाइन करता है जो 90% लाने वाले जो बच्चे होते हैं, 90% से 99% वाले जो बच्चे होते हैं ना, ठीक है, जो 90% लाने वाले बच्चे होते हैं वो इस तरह के क्वेश्चन मिस कर जाते हैं, आगे नहीं बढ़ पाते. और जो इस प्रकार के क्वेश्चन को समझ जाते हैं वही 90 से 99% या 100% तक जा सकते हैं. ठीक है, बात समझ में आई? देखो एक सिंपल सा एक क्वेश्चन दिया हुआ है एनसीईआरटी बुक में, लेकिन उसका जब खुलासा करते हैं हम तो कितने सारे क्वेश्चन बन सकते हैं. ठीक है, तो इसको अगर हम उस क्वेश्चन के साथ मिला देते तो ये बन जाता 5 मार्क्स का क्वेश्चन. तो ये हो गए 1 मार्क. और ये हो गए 1 मार्क. अभी एक और टॉपर वाले क्वेश्चन बताता हूं मैं, जो टॉपर बच्चे सॉल्व कर पाते हैं ना, वैसा क्वेश्चन बताता हूं मैं. एक 1 मार्क्स का क्वेश्चन. गिव ए रिएक्शन to prepare chlorine gas in laboratory. Chlorine gas in laboratory. अब बोलोगे सर ये तो एनसीईआरटी बुक में है ही नहीं. है, देखो ये पेज नंबर 12 में ही है. कैसे? देखो वही मैंगनीज ऑक्साइड लिया, इसमें हमने HCl डाला, ये बना मैंगनीज क्लोराइड, वाटर और क्लोरीन गैस.
तो अगर इस इक्वेशन को हम रिकॉल ना कर पाए, ठीक है, तो क्या होगा? अगर इसे हम रिकॉल ना कर पाए तो क्या होगा? वन मार्क्स का क्वेश्चन छूट जाएगा। इसलिए टीचर का दायित्व है कि वो एक एक चीज को खुलासा करके बताए। इसलिए मेरा क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी मिस मत करना, ठीक है? जो मिस करेंगे वो कभी भी 90 से 100 तक नहीं जा पाएंगे। एक्सक्यूज मी सर। अब ठीक है सर, जैसे क्लोराइन गैस को HCl से भी तो कर सकते हैं ना सर हम, मतलब HCl से अलग रिएक्शन उसको HCl से ही तो सर, मतलब ऐसे नहीं सर, मतलब HCl टू HCl को हीट करने से सर? नहीं बेटा, HCl को वोलेंट बॉन्ड है, उसको हीट करने से नहीं होगा। HCl को हीट करेंगे तो HCl गैस ही बनेगा, ठीक है? HCl को हम हीट करेंगे तो HCl गैस ही बनेगा, ठीक है? HCl बनाने का फॉर्मूला क्या होता है? HCl कैसे बनाते हैं? हम ऐसे बनाते हैं, देखो। गुड क्वेश्चन। इसमें HCl, अगर हमें HCl बनाना हो तो हम ऐसे बनाते हैं। हम सोडियम क्लोराइड लेते हैं और इसमें कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 डालते हैं, तो ये बनता है NaHSO4, है ना? 300 डिग्री सी तक इसको हीट करते हैं, NaHSO4 और HCl बनता है। ये जो HCl बनता है, ये HCl एक्चुअली गैस है, ये एसिड नहीं है, ये एक ड्राई गैस है। तो ड्राई जो HCl गैस है, इट इज नॉट एन एसिड, इट इज हाइड्रोजन क्लोराइड, नॉट एन एसिड, इट इज अ गैस। ये एसिड तब बनेगा जब हम इसको HCl को वाटर से ट्रीट करते हैं, ठीक है, विथ स्पेशल अरेंजमेंट। इसमें स्पेशल अरेंजमेंट करना पड़ता है क्योंकि इसकी सॉल्युबिलिटी बहुत हाई होती है, तब जाके ये HCl एक्वस बनता है। HCl एक्वस का मतलब इसमें H प्लस और Cl माइनस फ्री होता है, और तब जाके हम इसको कहते हैं इट इज हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है? ये हो गया हाइड्रोक्लोरिक एसिड, लेकिन ये है हाइड्रोजन क्लोराइड गैस, हाइड्रोजन क्लोराइड गैस। अब बताओ, अगर हम HCl एक्वस, मतलब H प्लस एक्वस और Cl माइनस एक्वस को हम हीट करेंगे तो क्या होगा? कुछ भी होगा? कुछ नहीं होगा। अगर हम HCl गैस को हीट करेंगे तो क्या बनेगा? HCl गैस ही बनेगा, काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी इसके अंदर बस, और तो कुछ नहीं होगा, है ना? तो क्लोरीन गैस बनाने का ये फॉर्मूला नहीं है, मतलब HCl का हम थर्मल डिकम्पोजिशन नहीं कर सकते, ठीक है? तो ये है रिएक्शन फॉर प्रिपरेशन ऑफ HCl। अगर तुम्हारे डाउट को हम एक क्वेश्चन में कन्वर्ट करें, ये क्वेश्चन ऐसा हो सकता है कि वाई HCl गैस cannot be thermally decomposed to form chlorine gas? ये हो सकता है, बात समझ में आई? थर्मल डिकम्पोजिशन का क्यों नहीं बना सकते? तो इसका आंसर पॉसिबल है। यस सर। तो क्वेश्चन ये है कि वाई HCl, HCl मतलब हाइड्रोजन क्लोराइड गैस, हाइड्रोजन क्लोराइड गैस cannot be thermally decomposed टू क्लोरीन गैस।
इसका आंसर होगा HCl गैस ऑन हीटिंग फॉर्म्स HCl गैस ओनली ओके विथ मोर काइनेटिक एनर्जी। HCl गैस ऑन हीटिंग फॉर्म्स HCl गैस ओनली, ठीक है, गैस को हीट करेंगे तो गैस ही रहेगा ना, गैस कहाँ टूटता है, कभी गैस को हमने तोड़ा है हीट करके? गैस को हम हीट करेंगे तो क्या होगा, गैस ही रहेगा, है ना। अच्छा अगर हम HCl एक्वस लेंगे तो क्या होगा, इट इज ऑलरेडी ब्रोकन इनटू H प्लस एंड Cl माइनस आयन, तो Cl माइनस आयन कैसे Cl2 बनेगा, ठीक है, वो तो H प्लस से जुड़ा हुआ है। तो फिर हम क्या कर सकते हैं, तो फिर एक और रास्ता है हमारे पास, ये भी एक अच्छा मेथड है। HCl गैस में हम एक मैंगनीज का और सॉल्ट डाल सकते हैं, HCl प्लस KMnO4 पोटेशियम परमैंगनेट, इससे भी बनता है क्लोरीन गैस, Cl2 भी बनता है, MnCl2 बनता है, H2O बनता है और KCl बनता है, इससे भी क्लोरीन गैस बन सकता है। सर मैं यही कह रहा था सर, जैसे स्टार्टिंग में जो आपने, मैंने आपसे पूछा सर, अभी जो आपने पूछा उसी को मैं इसको यहाँ पे लिखता हूँ, HCl प्लस MnO2 किया, किया मैंने सिर्फ मैंगनीज का सॉल्ट ही तो लिया, यहाँ पे भी मैंगनीज का सॉल्ट है, यहाँ पे भी मैंगनीज का सॉल्ट है, आपके बुक में दिया हुआ है MnO2 प्लस HCl और आप बोल रहे हैं क्या HCl प्लस MnO2 डाल सकते हैं, तो A प्लस B इज इक्वल टू B प्लस A, है ना, बात तो सेम है ना। यस सर, तो ये फिर वही, तो वही बात हो गई, MnCl2 प्लस H2O प्लस क्या निकलता है, Cl2 गैस, तो यहां पे 4 देंगे, यहां पे 2 देंगे, तो बस हमने क्या किया, बुक में आपका MnCl MnO2 plus HCl है और आप कह रहे हैं कि HCl में MnO2 डाल सकते हैं कि नहीं, ये तो एक्सपेरिमेंटल चीजें हैं, या फिर आप एक टेस्ट ट्यूब में MnO2 ले लीजिए और इसमें HCl डालिए, या फिर आप एक टेस्ट ट्यूब में पहले से HCl ले लीजिए और इसमें आप MnO2 डालिए, तो दोनों में कोई डिफरेंस है क्या, ये तो आपकी इच्छा के ऊपर निर्भर करता है। हाँ, लेकिन अगर मुझसे पूछा जाए तो मैं तो ये करूंगा कि पहले मैं टेस्ट ट्यूब में ड्राई MnO2 ले लूंगा और इस ड्राई MnO2 के ऊपर मैं HCl डालूंगा, ठीक है, तो सेटअप कैसे करूंगा मैं एक्सपेरिमेंट का, वो एक्सपेरिमेंटल सेटअप का कंसेप्ट है, इसमें ऐसा करना है कि एक कोनिकल फ्लास्क लेना है, कोनिकल फ्लास्क में एक तरफ फनल लेना है, फनल कीप, और दूसरी तरह से डिलीवरी ट्यूब निकालना है क्लोरीन गैस को कलेक्ट करने के लिए। अब इसको कॉर्क से बंद करना है अच्छे से, यहां पे हमने MnO2 लेना है और यहां से HCl डालना है, तो इसके अंदर जो प्रोडक्ट बनेंगे क्या क्या बनेंगे, इसके अंदर प्रोडक्ट MnCl2 और H2O, ये तो इसी के अंदर रह जाएंगे, लेकिन जो क्लोरीन गैस है वो क्लोरीन गैस इस डिलीवरी ट्यूब से निकलेगा और फिर इस क्लोरीन गैस को आप कहीं पे भी कलेक्ट कर सकते हैं, एक टेस्ट ट्यूब में कलेक्ट कर सकते हैं आप, है ना। तो ये तो एक्सपेरिमेंटल सेटअप है, एक्सपेरिमेंटल स्किल है ये तो, कि हम HCl को MnO2 में डालेंगे या MnO2 को HCl में डालेंगे। तो ज्यादातर हम क्या करते हैं, ड्राई सब्सटेंस को हम वेसल में रखते हैं और वेट सब्सटेंस को हम ऊपर से पोर करते हैं, पोर करते हैं, पोर, ठीक है। तो कैसा लगा क्लास आज का, कुछ फायदा हुआ? यस सर। तो आज के क्वेश्चन आंसर्स को लिख के पीडीएफ मुझे, न्यूज का फोटो निकाल के आप मुझे भेजेंगे व्हाट्सएप पे, है ना,
8 8 7 5 1 5 11 100 और फिर हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कशन करेंगे कोरोजन और एंसिडिटी के बारे में, ठीक है। मुझे ये तीन इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट लगे, इसलिए मैंने इसको खुलासा किया। बाय एवरीवन।